মুখ্যমন্ত্রীর ধর্ম কি? রাহুল গান্ধীয়ে কি ধর্ম পালন করে না জানে অসমৰ মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মায়। হারিয়ানাত নির্বাচনী প্রচার চলাবলৈ গৈছিল মুখ্যমন্ত্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মা, আর তাতে উপস্থিত হয়ে ভাষণ প্রসঙ্গত রাহুল গান্ধী তথা কংগ্রেসক তীব্র কটাক্ষ করেছে মুখ্যমন্ত্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মায়। কেইবাটাও বিষয়ক লৈ তেওঁ বিস্ফোরক মন্তব্য করেছে, আর তার মাজতে রাহুল গান্ধীক লৈ উত্থাপন করলে প্রশ্ন যে রাহুল গান্ধী আসলতে কি ধর্ম পালন করে, রাহুল গান্ধী কি ধর্ম তাকে জানিবৰ বাবে কিন্তু বিশ্ববিদ্যালয়ের গবেষণার প্রয়োজন হব বলে মুখ্যমন্ত্রীয়ে বিস্ফোরক ভাষ্য আগবাইছে। প্রথমে মুখ্যমন্ত্রী কি কলে আমি শুনাই লব বিচাৰিছো। कभी मंदिर में जाते हो, कभी किसी में जाते हैं, कभी जनेऊधारी ब्राह्मीण बोलता है, दूसरा दिन बोलता है कि ब्राह्मीण को कुछ मिलना ही नहीं चाहिए। अमेरिका जाते हैं, किसको मिलते हैं? जो देश का गद्दार है, ये तो पता करने के लिए भी 2 साल यूनिवर्सिटी को रिसर्च करना पड़ेगा, तभी जाके पता चलेगा आप क्या है। राहुल जी, आपका क्या है धर्म मेरा पता भी नहीं है। कभी मंदिर में जाते हो, कभी किसी में जाते हैं, कभी जनेऊधारी ब्राह्मीण बोलता है, दूसरा दिन बोलता है कि ब्राह्मीण को कुछ मिलना ही नहीं चाहिए। अमेरिका जाते हैं, किसको मिलते हैं? जो देश का गद्दार है, ये तो पता करने के लिए भी 2 साल यूनिवर्सिटी को रिसर्च करना पड़ेगा, तभी जाके আর এনেদরে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মায় কংগ্রেস তথা রাহুল গান্ধীক কটাক্ষ করেছে। আর হারিয়ানাত উপস্থিত হয়ে যেহেতু নির্বাচনী প্রচার চলাইছে, আর সেই নির্বাচনী প্রচারের মাজতে কংগ্রেসক তীব্র কটাক্ষ করেছে আর রাহুল গান্ধী কেনেদরে প্রশ্ন করেছে যে রাহুল গান্ধী ধর্ম কি, রাহুল গান্ধী ধর্ম জানিবলৈ হলে আমি গবেষণা করব লাগিব, বিশ্ববিদ্যালয় গবেষণা করব লাগিব। আর লগতে কংগ্রেসক লৈও কেইবাটাও প্রতিশ্রুতি কংগ্রেসে ভঙ্গ করে, প্রতিশ্রুতি কংগ্রেসে নারাখে বা কেইবাটাও এনে ধরনের বিস্ফোরক মন্তব্য করেছে। দৃশ্যাংশ লৈ এনেছো হারিয়ানাত উপস্থিত হয়ে মুখ্যমন্ত্রী কি কি কলে, মুখ্যমন্ত্রী রাহুল গান্ধীক লৈ কি কলে বা কংগ্রেসক লৈ কি কলে, কেইবাটাও বিস্ফোরক মন্তব্য করেছে, কটাক্ষ করেছে কংগ্রেসক, আর কৈছে যে কংগ্রেসে কিটা প্রতিশ্রুতি পালন নকরে, কংগ্রেসে কেবল হিন্দু মুসলমানের রাজনীতি করে বলে কৈছে, আর মুসলমানের পক্ষতে কংগ্রেস থাকে, হিন্দুর বাবে কিন্তু কংগ্রেসে আজিলৈকে একো নকৰিলে বলে বিস্ফোরক মন্তব্য আগবাইছে হিমন্ত বিশ্ব শর্মায়। লগতে রাহুল গান্ধীক প্রশ্ন উত্থাপন করলে যে রাহুল গান্ধী আসলে কোন ধর্ম পালন করে, হিমন্ত বিশ্ব শর্মায় রাহুল গান্ধীক প্রশ্ন করে কৈছে যে রাহুল গান্ধী কোন ধর্মর আমি নাজানো, রাহুলের আসল পরিচয় যদি জানিবলৈ হয় তেন্তে আমি বিশ্ববিদ্যালয়ের গবেষণা করব লাগিব। আর বিদেশত বিদেশলৈ গৈ রাহুলে কি করে বা বিদেশলৈ গৈ রাহুলে দেশের গাদ্দারর সৈতে মিলিত হয়ে আছে, আলোচনাত মিলিত হয়েছে বলে মুখ্যমন্ত্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মায় কৈছে, বিস্ফোরক মন্তব্য আগবাইছে। লগতে এই কথাও তেওঁ উল্লেখ করেছে যে রাহুল গান্ধী কেতিয়াবা সংরক্ষণ আঁতৰাই দিম বলে কয় আর কেতিয়াবা জাতি জনগণনা দাবি করে, কিন্তু 10 বার জন্ম ললেও রাহুল গান্ধীয়ে কেতিয়াও সংরক্ষণ বন্ধ করব নোৱাৰে। আর লগতে এনেদরে প্রশ্ন উত্থাপন করেছে যে তেওঁর ধর্ম কি পালন করে, কংগ্রেসে সদায় তুষ্টিকরণের রাজনীতি করে, লগতে জনসাধারণক প্রশ্ন করলে যে আজিলৈকে কংগ্রেসে তুষ্টিকরণের বাহিরে কি কৈছে, আর আজিলৈকে কংগ্রেসে চারিধামৰ বিকাশৰ বাবে কি করলে, কামাখ্যার বাবে কি করলে, বা রাম মন্দিরের বাবে কিবা করলে নাকি, কিবা তথ্য কোনোবাই দাঙি ধরব পারিব নাকি, এনে ধরনের জনসাধারণক উদ্দেশ্যে প্রশ্নও করা দেখিলে পোৱা গল, সেই সম্পূর্ণ ভাষ্য আছে, সম্পূর্ণ ভাষ্য আমি এই মুহূর্তে আগবাইছো। मैं ये बोलना चाहता हूँ राहुल जी, आप 10 बार जन्म ले लो लेकिन वापस नहीं आएगा, आप समझ लीजिए। अमेरिका जाते हैं, किसको मिलते हैं? जो देश का गद्दार है, सारे लोगों को मिलते हैं। आज आप देखिए पाकिस्तान में बोलते हैं कि जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और INC जीतना चाहिए, कैसा राजनीति है। आप देश का राजनीति करते हो और किसका राजनीति करते हो, बोले नहीं बीजेपी हिंदू हिंदू करते हैं। हरे बाबा, भारत में जन्म लेके मैं हिंदू ना करके क्या करूं, आप तो बताओ। 5000 सालों से हिंदू ने ये देश को अपना बेटा का तरफ पाला है, माता का तरफ पाला है, मैं हिंदू ना करके मैं क्या बोलूं, बताओ। राहुल जी, आपका क्या है धर्म मेरा पता भी नहीं है। कभी मंदिर में जाते हो, कभी किसी में जाते हैं, कभी जनेऊधारी ब्राह्मीण बोलता है, दूसरा दिन बोलता है कि ब्राह्मीण को कुछ मिलना ही नहीं चाहिए, तीसरा दिन बोलते हैं कि हम अनुसूचित जाति के लिए है,
दूसरा दिन जाके बोलता है अनुसूचित जाति का आरक्षण ही खत्म हो जाना चाहिए। आपका कौन सा रूप असली रूप है ये तो किसी का भी पता नहीं है। ये तो पता करने के लिए भी 2 साल यूनिवर्सिटी को रिसर्च करना पड़ेगा, तभी जाके पता चलेगा आप क्या है। बोलता है ये कम्युनियल है। अरे डॉक्टर बनाना कोई कम्युनियल काम है? इंजीनियर बनाना कोई कम्युनियल काम है? मैं राहुल गांधी को बोलता हूँ, आप मुल्ला बनाओ, मैं डॉक्टर और इंजीनियर बनाऊंगा। समाज किसको याद करेगा? समय उसका जजमेंट करेगा। भाई और बहनों, ये कांग्रेस तुष्टिकरण का सिवा कुछ नहीं जानते हैं। तुष्टिकरण का सिवा कुछ नहीं जानते हैं। एक विधायक के लिए पार्किंग बनाना बड़ा बात नहीं है, लेकिन वो लोग करने ही नहीं चाहते। हिंदू का मंदिर के लिए कुछ करना नहीं चाहिए। आप मुझको एक एग्जाम्पल दीजिए, क्या कांग्रेस ने कभी सारू धाम का विकास के लिए कुछ काम किए थे? क्या माँ कामाख्या देवी के लिए कुछ किए थे? कांग्रेस ने कभी कोई मंदिर के लिए कांग्रेस ने काम नहीं किया। कांग्रेस ने एक ही काम किया, ये वाकफ कानून लाके हमारा संपत्ति को हड़पने का लाइसेंस ये वाकफ बोर्ड को दे के रखा था। मैं ये बोलना चाहता हूँ राहुल जी, आप 10 बार जन्म ले लो लेकिन 370 धारा वापस नहीं आएगा, आप समझ लीजिए। अमेरिका जाते हैं, किसको मिलते हैं? जो देश का गद्दार है सारे लोगों को मिलते हैं। आज आप देखिए पाकिस्तान में बोलते हैं कि जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और INC जीतना चाहिए। कैसा राजनीति है? आप देश का राजनीति करते हो और किसका राजनीति करते हो? भूले नहीं, BJP हिंदू हिंदू करते हैं। हरे बाबा, भारत में जन्म लेके मैं हिंदू ना करके क्या करूं? आप तो बताओ। 5000 सालों से हिंदू ने ये देश को अपना बेटा का तरफ पाला है, माता का तरफ पाला है। मैं हिंदू ना करके मैं क्या बोलो बताओ। राहुल जी, आपका क्या है धर्म मेरा पता भी नहीं है। कभी मंदिर में जाते हो, कभी किसी में जाते हैं, कभी जनेऊधारी ब्राह्मीण बोलता है, दूसरा दिन बोलते हैं कि ब्राह्मीण को कुछ मिलना ही नहीं चाहिए, तीसरा दिन बोलते हैं कि हम अनुसूचित जाति के लिए हैं, दूसरा दिन जाके बोलते हैं अनुसूचित जाति का आरक्षण ही खत्म हो जाना चाहिए। आपका कौन सा रूप असली रूप है ये तो किसी का भी पता नहीं है। ये तो पता करने के लिए भी 2 साल यूनिवर्सिटी को रिसर्च करना पड़ेगा, तभी जाके पता चलेगा आप क्या है। जी कोनो खबरर बाबे जोगाजोग करक 7099017330 अथवा 7099017990 नंबरत।